नमस्कार दर्शक बंधु सत्यम ओडिशा रे आपण मानक स्वागत। आसंतु जानिबा पाणीपागर किछि गुरुत्वपूर्ण खबर। आईएमडी देला 7टी जिला को रेड वार्निंग। आसंतु जानिबा को जिला को देछि एवं आपणक जिला एथरे अछि कि नहीं। राज्य रे पश्चिम झड़र प्रभाव जहा कारण गत शनिवार संध्या ठारू राज्य रे अनेक स्थान रे वर्षा सहित बिजुली घड़घड़ी देखा देछि, जहा फल रे अनेक व्यापक क्षयक्षतिर हेउछि। कुआपथर वर्षा मध्य राज्य रे अनेक स्थान रे देखिबा को मिलिछि। तेबे आज सकाळु मध्य राज्य रे अनेक स्थान रे वर्षा संग को पवन जोर रे होइछि। वर्तमान सूचना अनुसार राजधानी भुवनेश्वर आज सकाळ सकाळ वर्षा होइछि। भुवनेश्वर रे पवन बिजुली एवं घड़घड़ी सह वर्षा होइछि। आज 7टी जिला को रेड वार्निंग देछि भारतीय पाणीपाग विभाग केन्द्र। एही 7टी जिला हेउछि बालेश्वर, कटक, ढेंकानाल, भद्रक, जाजपुर, जगतसिंहपुर और केन्द्रापड़ा। आसंता 3 घंटा पई एही सतर्क सूचना जारी करिछि पाणीपाग केन्द्र। बिजुली घड़घड़ी सहित वर्षा हेबार संभावना रहिछि। एही समय रे पवनर बेग 50 ରୁ 60 किमी रहिबो। वर्षा प्रभाव रे आसंता 2 ରୁ 3 दिन हेबो राज्य रे तापमात्रा खसुछि। दिन पर पुणी तापमात्रा वृद्धि पाउछि। एहा सहित बरगड़, संबलपुर, बलांगीर, मालकानगिरी, रायगड़ा आदि जिला गुड़िकरे वर्षा हेबार संभावना रहिछि। दक्षिण ओडिशा जेमिति गजपति आदि जिल्ला रे वर्षा हेबार संभावना रहिछि। 22 तारिख रु वर्षार प्रभाव बहुत कमि जिवो बोली पूर्वानुमान करिछि भारतीय पाणीपाग विभाग। किंतु पोस्टल ओडिशा रे एहार प्रभाव रहिबो। मार्च 23 तारिख तापमात्रा ओडिशा रे प्रभाव कमिबो। किंतु 24 मार्च आड़कू तापमात्रा आड़कू भारतीय पाणीपाग पश्चिम देई गति करिबो, जहार प्रभाव 25 तारिख र पाणीपाग रे परिवर्तन होई पारे। भिजिबो ओडिशा दक्षिण अंडमान सागर सृष्टि होला लघुचाप चिंतार चाषी। दक्षिण अंडमान सागर निकटवर्ती मलका उपसागर मध्य भाग उपरे सृष्टि होइछि घूर्णिबलय लघुचाप रूप नेइछि। एही लघुचाप आसंता 24 तारिख रे अवपातरे परिणत हेबार संभावना रहिछि। यह दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आहुरी घनीभूत हेबो। यह क्रमशः पश्चिम उत्तर पश्चिम दिग को गति करिबा सहित परवर्ती 48 घंटा मध्य दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आहुरी घनीभूत हेबार संभावना रहिछि। 27 तारिख पर्यंत यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे आगକୁ गति करिबा सहित घनीभूत हेबो। तबे यह बात्यार रूप नेब कि नहीं ताहा 27 तारिख स्पष्ट हेबो। किंतु अवपातरे परिणत हेबा परे 2 ରୁ 3 दिन आहुरी घनीभूत हेबार संभावना रहिथिबारु यह शक्तिशाली हेबार आशंका करुछि। विभिन्न पाणीपाग मॉडल बात्यारे परिणत हेबाकु नै आकलन करुछंती। श्रीलंका निकट रे मध्य एक घूर्णिबलय सक्रिय रहिछि। आगକୁ एही दुईटी सिस्टम र प्रभाव पड़िबार संभावना रहिछि। श्रीलंका निकट रे थिबा घूर्णिबलय आगକୁ लघुचाप ओ परे अवपातरे परिणत हेबो। या घनीभूत हेले एहार प्रभाव तमिलनाडु किंबा दक्षिण आंध्र प्रदेश उपरे पड़िबो। एथर ओडिसा को छुईब बात्या। मंथा जाऊ जाऊ पुणी आसिलाणी बात्या। बंगोपसागर सृष्टि होला घूर्णिबलय लघुचापर रूप नहीं सारिथिबा बेले यह बात्यार रूप नहीं पारे। आउ एही बात्या ओडिशा रे माड़ हेबो बोली पाणीपाग विभाग पूर्वानुमान परे एहार चिंता बढ़ाइलाणी। वेंडीर आकलन अनुसार ओडिशा को हिट करिपारे बात्या। डिसेंबर 1 रे ओडिशा छुईब संभावना रहिछि। लघुचाप हेबा परे यह पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करी घनीभूत होई 24 तारिख बेलकु अवपातर रूप नेबार संभावना रहिछि। लघुचाप 48 घंटार दिग बजाय रखिया सहित दक्षिण पश्चिम बंगोपसागर आहुरी घनीभूत होई पारे। यह प्रभाव रे ओडिशार 4 दिन धरी प्रबल वर्षार संभावना रहिछि। उपकूल और दक्षिण ओडिशा रे प्रबल वर्षा होई पारे। नवेम्बर 25 पर्यंत राज्यर विभिन्न स्थान रे वर्षा हेबार पूर्वानुमान करा जायछि। अक्टोबर मास होला क्षणी बात्यार भय रहे ओडिशा को। चलित वर्ष भी अक्टोबर बात्या आसीथिला, हेले नवेम्बर शेष आड़कू पुणी थरे बात्या आसुथिबार कारण एथर चिंता बढ़ाइलाणी। तेबे बात्या हब कि नहीं से नहीं भारतीय पाणीपाग विभाग कौनसी स्पष्ट सूचना मिली नथिले भी वेंडर पूर्वानुमान एबे चिंता बढ़ाइलाणी। आज ପାଇଁ खबरटी एतिକି ଥିଲା। ଯଦି ଭିडियोटी ଭଲ ଲାଗିଛି ତାହେଲେ ଭିडियोटी लाइक दियंतु। चैनल को नथिले एबे ही चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु। एही परिका गुरुत्वपूर्ण खबर आगକୁ पाइबा ପାଇଁ। ब्यूरो रिपोर्ट सत्यम ओडिशा।